हेलो स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग. वेलकम टू द अनदर ऑनलाइन वीडियो ऑफ आरसीए एजुकेशन हब बानसूर. एंड लेट्स डिस्कस द टॉपिक फोटोसिंथेसिस. एंड दिस इज द सेकंड पार्ट ऑफ फोटोसिंथेसिस. एंड इन दिस लेट्स डिस्कस अबाउट द साइट ऑफ फोटोसिंथेसिस. इट इज क्लोरोप्लास्ट. इज दैट क्लियर? इट मींस इट इज द मेन ऑर्गेनला वेयर प्रोसेस ऑफ फोटोसिंथेसिस टेक्स प्लेस. Is that clear? Chloroplasts generally present into the leaves or mainly in the mesophyll cells. About 20 to 40 chloroplasts are present in per unit area of the leaves. Is that clear? So it is the main organelle. Let's discuss about the chloroplast. So it is the structure of chloroplast, and it is a structure which is bounded with double membrane. Okay? It is bounded with double membrane. And as we know that chloroplast and mitochondria are the two organella which having their own genetic material. They having their own genetic material. It means they having their self machinery for each and every metabolic activities. So as it is visible to you that it is a double membrane bounded structure. It is consist of two membrane. The outer membrane is it is permeable to the movement of protons. Okay, it is permeable. Outer membrane, it is permeable, and both the membranes are made up of lipoproteins. They are made up of lipoproteins. Is that clear? Outer membrane is permeable to the movement of proton. It means it can allow the movement of protons. Whereas inner membrane is impermeable. Permeable and impermeable we were already discussed. Okay, permeable it means they allow the entry and exit of some molecules. So outer membrane allow or it can allow the movement of proton in and out of the membrane. Whereas inner membrane do not allow the movement of protons, so it is impermeable. Okay, after that there is a space between the two membranes. As it is visible to you, there is a space between the two membranes. It is known as intermembranal or intermembrane space. Is that clear? Because the space is between the two membranes, so it is known as intermembranal or intermembrane space. Okay, after that the inner part of the chloroplast is divided into two parts. Is that clear? Inner part divided into the two part. One is stroma. It means the liquid or matrix substance which is present into the chloroplast, that is known as stroma. Okay, it is the stroma region. And this matrix contains 70S ribosomes. Okay, some lipid droplets, some lipid droplets. After that it having the DNA, understand, and other osmophilic molecules. So it is the matrix and it is the main site of dark reaction. आगे हम डिस्कस करेंगे. टू टाइप्स की रिएक्शंस होती हैं. इज दैट क्लियर? डार्क रिएक्शन वो होती है जो लाइट रिएक्शन में बनने वाली एनर्जी को यूटिलाइज करती है लेटर ऑन. अंडरस्टैंड? सो इट इज ए साइट ऑफ डार्क रिएक्शन. विच वन इज द साइट ऑफ डार्क रिएक्शन? राइबोसोम्स, सॉरी स्ट्रोमा. इज दैट क्लियर? विच वन इज द पार्ट साइट ऑफ डार्क रिएक्शन? स्ट्रोमा और मैट्रिक्स. Is it clear? So inside the chloroplast, it is mainly divided into two parts. One is stroma or matrix, and another one is granum. Okay, it means these are the unit membrane structure which are known as thylakoid. Okay, if we discuss about the single structure, then it is known as thylakoid. Okay, unit membrane. एक single membrane से ये bounded होते हैं, and these thylakoid combined and arranged इन द फॉर्म ऑफ ए स्टैक्स ऑफ कॉइन्स. जैसे आपने देखा ना, अगर हम कॉइन्स को एक के ऊपर दूसरा रख दें तो उनका भी एक इस तरह से स्ट्रक्चर बन जाएगा. आपने कभी रख के भी देखा होगा. अंडरस्टैंड? तो ऐसे ही जो ये यूनिट मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर होते हैं थैलेकोइड, इनको क्या बोलते हैं? थैलेकोइड्स. ये थैलेकोइड्स क्या होते हैं? एक दूसरे के ऊपर इस तरह से अरेन्ज हो जाते हैं, जैसे क्या है ये कॉइन्स के स्टैक है.
इज दैट क्लियर? ओके वन मिनट. हाँ, तो ये अरेंज हो जाते हैं और इस स्ट्रक्चर को हम क्या कहते हैं, ग्रैनम. क्या बोलते हैं इसको हम? ग्रैनम. एज इट इज विजिबल ये ग्रैनम है, अंडरस्टैंड? 1, 2, 3, 4, 5 और ये एक दूसरे से ये जो थ्रेड्स होते हैं, अंडरस्टैंड, प्लाज्मा थ्रेड्स आप बोल सकते हैं, इनसे ये अटैच्ड होते हैं. ओके अब जो ग्रैनम है, या कमांड आप ग्रेना भी बोल सकते हैं, ये जो ग्रैनम है इट इज द पार्ट ऑफ लाइट रिएक्शन. ओके ये किसका है, और आप कह सकते हैं इट इज ए साइट ऑफ लाइट रिएक्शन, अंडरस्टैंड? इट इज ए साइट ऑफ लाइट रिएक्शन, अंडरस्टैंड? तो क्लोरोप्लास्ट कितने पार्ट्स में डिवाइड हो गया? टू पार्ट्स में. वन इज स्ट्रोमा विच इज मैट्रिक्स रीजन, एंड वन इज ग्रैनम विच इज कंसिस्ट ऑफ थैलेकोइड्स विच आर अरेंज इन द फॉर्म ऑफ ए स्टैक्स ऑफ कॉइन. अब देखिए जो थैलेकोइड है, आप कह सकते हैं ग्रैनम इट इज द मेन साइट ऑफ क्लोरोफिल पिगमेंट, इज दैट क्लियर? यानी जो भी क्लोरोफिल पिगमेंट्स है, क्लोरोफिल ए है, बी है, कोई भी है, वो इन थैलेकोइड्स में या ग्रैनम के अंदर मिलता है. ओके ऐसा माना जाता है, इट मीन्स कि जो थैलेकोइड है उनके अंदर एक एनर्जी अब्सॉर्बिंग यूनिट होती है, दैट इज नोन एज क्वांटाजोन्स, अंडरस्टैंड? और यहीं पे क्लोरोफिल पिगमेंट्स होते हैं. सो दिस इज द ग्रैनम विच आर अटैच्ड थ्रू द प्लाज्मा थ्रेड, प्लाज्मिक थ्रेड. ओके एंड इट इज द मेन साइट ऑफ लाइट रिएक्शन. इसके अलावा देखिए मैट्रिक्स में मैंने आपको पहले ही बता दिया कि जो मैट्रिक्स है, स्ट्रोमा होता है, उसके अंदर 70s राइबोसोम्स की यूनिट होती है, कुछ लिपिड ड्रॉपलेट्स होती हैं, कुछ डीएनएस होते हैं. ओके तो वही आपको दिखाया गया है, ये यहाँ पे स्टार्च ग्रेन्यूल्स हैं, ड्रॉपलेट्स ऑफ लिपिड्स हैं, यहाँ पे राइबोसोम्स हैं, इज इट क्लियर? सो इट इज द मेन साइट ऑफ फोटोसिंथेसिस. आई होप यू कैन अंडरस्टैंड इट. ओके बेटा, और नेक्स्ट में हम डिस्कस करेंगे कि विच आर द मेन पिगमेंट्स विच एब्सॉर्ब द सनलाइट एंड विच टेक पार्ट इन फोटोसिंथेसिस. ओके सो हैव ए गुड डे बेटा, बाय.